ये दराल कोट बहरीन के मनाजर हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू शाही टॉक्स। और रिसेंटली पिछले 2 महीने में एक बहुत डिज़ास्टर्स किस्म की डेवलपमेंट्स देखने में आई हैं पाकिस्तान में। जो फ्लड्स आए हैं, लास्ट टाइम जो फ्लड आया था 2010 में, जब यूएन के जो सेक्रेटरी जनरल उन्होंने जब विजिट किया तो उन्होंने बोला था कि इट इज़ मच बिगर देन सुनामी, जो सुनामी 2004 में आया था। तो अभी 2022 में उससे भी बड़े इम्पैक्ट का जो है एक फ्लड आया है और दैट हैज़ बीन डेविस्टेटेड, डिज़ास्टर्स, मतलब क्लियरली साइन ऑफ क्लाइमेट चेंज। और बट पाकिस्तान की कंट्रीब्यूशन इन क्लाइमेट चेंज और कार्बन एमिशन हार्डली माइट बी अराउंड 1%, बट जो इफ़ेक्ट है उसका वो इनर्मस है। आई मीन कि वो बहुत ही जाइगेंटिक है और मोर देन 30 मिलियन पीपल हैव बीन डिस्प्लेस्ड in this country, and right from up to north to south, or almost 75% of Pakistan land has been covered by the flood waters, especially from north to the south or southern Punjab. That is really sad, that is really alarming। मतलब 12 साल बाद फिर इस तरह के फ्लड्स आए हैं। बिलियंस ऑफ डॉलर्स का जो है वो लॉस हुआ है। उसके बाद जो 1000 प्रीशियस लाइव्स इंक्लूडिंग men, women, children, और उसके बाद जो लाइफ स्टॉक है, millions of livestock has been perished, destroyed, killed. That is a huge setback for a country like Pakistan, जो कि डेवलपमेंट फेज में है, स्टिल अंडर डेवलपमेंट फेज में है। हम डेवलप करने की कोशिश करते हैं, कुछ ना कुछ इस तरह का डिजास्टर हो जाता है जिससे हम जो है 10-20 साल पीछे चले जाते हैं। बट द इम्पॉर्टेंट थिंग इज दैट कि हाउ वी आर गोइंग टू ओवरकम, हाउ वी आर मेकिंग प्लान्स। हमने कोई तैयारी नहीं की, वी नेवर बीन इन द प्लान ओवर द ईयर्स कि जो ह्यूज वाटर रेजर्वायर है, जो फ्लड होके इवेंचुअली इट गोज इनटू द अरेबियन सी, इट मेक्स ह्यूज इम्पैक्ट, इट मेक्स जाइगेंटिक लॉस। वी डोंट हैव एनी प्लान एज अ नेशन बिकॉज कोई प्लानिंग नहीं है। और पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग की वजह से, पॉलिटिकल पोलराइजेशन की वजह से इवेंचुअली जो सफ़र कर रहे हैं वो पीपल ऑफ पाकिस्तान कर रहे हैं। मोर देन 30 मिलियन मीन्स इट्स अ बिग नंबर। 3 करोड़ से ज़्यादा लोग जो है इफेक्ट हुए हैं। और देखने में यह आया कि उस तरह की जो इंटरनेशनल एड या इंटरनेशनल सपोर्ट जो 2010 में हुई थी या 2005 की अर्थक्वेक में हुई थी, उस तरह की देखने में नहीं हुई है। लेकिन इम्पॉर्टेंट थिंग ये है कि हाउ वी आर गोइंग टू ओवरकम दिस, हाउ वी आर गोइंग टू मेक द प्लान्स to stop this devastation in future. That is really heartbreaking to see कि किस तरह लोगों के जो livelihoods in a seconds everything has been destroyed, lands, properties, livestock, precious lives, women, men, children, waterborne diseases is a huge challenge for the government, for the officials, for the people of Pakistan to overcome this. It's really sad, but again the question is how we are going to do this. Thank you for watching the Shy Talks. See you next video.